फिजान उसका नाम है, नीचे उसकी शॉप है, इधर 2-4 भाई और भी खड़े हैं उनके जानने वाले सेलमैन। वो पहले फरार रहे हैं, आज हमने उन्हें पकड़ा रंगे हाथ नीचे। अब वो नीचे बैठ के माफ़ी मांग रहे हैं जी 20,000 कम लेके हमें होंडा दे जाए। भाई हम अपना नुकसान क्यों करें? 9 माह से होंडा चला रहे हैं, पता नहीं किस बेचारे का होगा। इन्होंने चोरी के उठाए हुए हैं, मुझे तो लग रहा है। ठीक है, अब वकीलों के साथ इन्होंने ये काम किया तो आगे पाकिस्तान में कानून तो रह ही नहीं गया। पुलिस है वो आई है, इनके पास बैठी, पैसे लिए चले गए उससे। ठीक है, अब 15 मैंने कॉल की, अभी तक पुलिस ने 3 कॉलें कर दी 15, अभी तक पुलिस नहीं आई।